रोजाना सोने से पहले 1 गिलास गुनगुना पानी पीने से वायु मार्ग खुल जाता है और खर्राटे आना बंद हो जाता है। या फिर सोते वक्त आप कोई भी एक तरफ मुड़ के सोए, इससे भी आपके खर्राटे आने बंद हो जाएंगे। आज ही ट्राई करें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा।